वाली कुछ ऐसी आवाजें जो आज से पहले आपने कभी नहीं सुनी होंगी। हम सबको पता है कि अर्थ से कैसी आवाजें आती हैं, क्योंकि हम यहाँ पे रहते हैं, पर स्पेस में अर्थ से कुछ अलग ही टाइप की आवाजें सुनाई देती हैं। ये आवाज तब रिकॉर्ड की गई जब दो ब्लैक होल आपस में टकराए। ये आवाज काफी अजीब सी थी, पर इससे भी चौंका देने वाली आवाज जुपिटर के एक लाइटनिंग स्टॉर्म से आने वाली ये आवाज है। स्पेस में सुनाई देने